ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਪਿਆਰ ਪਰਿਫਾਕੇ ਖੂਲ ਕਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜਦੇ ਟੀਮ ਵਰਲਡ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਉਣੀ ਹੈ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਸਾਂਝੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਧਰਮ ਬਾਰੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪਤਾ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਖਿਆਮਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਹਰ ਇੱਕ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਬੋਧ ਦੇ ਜੋ ਸਿਧਾਂਤ ਸੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਹਰ ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਪਰ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਜਰੂਰ ਦਿਓ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਸੱਚ ਹੈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਦੱਸਦੇ ਹੋ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੋ ਫਿਰ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋ मौर्य वंश के अंत के बाद ब्राह्मणों ने बौद्ध बिहारों पर हमला करना शुरू कर दिया था काफी सारे राजाओं की सहायता से लगातार हो रहे हमलों के कारण बौद्ध बिहारों की देखभाल के लिए कोई नहीं बचा था क्योंकि बौद्ध लोग पलायन जो कर गए थे इन बौद्ध मूर्तियों के रूप में कई शताब्दियों तक बिहारों की अनदेखी की गई आगे चलकर ब्राह्मणों ने ब्राह्मणवादी उपयोग के लिए बौद्ध बिहारों को परिवर्तन करना शुरू कर दिया था सम्राट अशोक के साम्राज्य के दौरान भारत एक बौद्ध राष्ट्र था सबनाटा अशोक ने कई हजार बौद्ध बिहारों और बौद्ध स्तूपों का निर्माण कराया था। तो पर उस समय की बिहार कहां ना कर पाए नगरी ब्राह्मण निर्मित देवी देवताओं के नए आकार परिवर्तन करने के लिए सजावट कर दी जाती है आइए बात करते हैं ऐसे ही मंदिर के बारे में जो पहले बौद्ध विहार हुआ करता था लेकिन ब्राह्मणवादी ताकतों के चलते ये बौद्ध विहार एक

इनको द्वारा निर्मित सभी मंदिरों की भारी बनावट की कला के रूप में आज भी विख्यात है। इस मूर्ति की बनावट पर आप गौर कीजिए इस मंदिर में स्थापित मूर्ति को त्रुपति बालाजी या वैकंटेश्वर जी भी कहा जाता है इस मूर्ति की बनावट पर जरा गौर कीजिए एक हाथ में शंख है जिसका अर्थ अज्ञानता से उठाकर अच्छे कर्म और दूसरों की भलाई करना है दूसरे हाथ में चक्र है जो धर्म चक्र को बढ़ाते रहने की पहचान है वैसे इस मंदिर के निर्माण में चोल शासकों के अलावा और विजयनगर के राजाओं का भी काफी योगदान रहा है राज्य के अंदर एक हजार पचास ईस्वी में रामानुजाचार्य का जन्म हुआ उनकी शिक्षा दीक्षा शै पंथियों के आश्रम में हुई ये उस अद्वैतवाद की शिक्षा ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या से असंतुष्ट होकर अपना एक अलग अवतारवाद की अवधारणा पर द्वैतवाद की नींव रखते हैं जैसे वैष्णव पंथ भी कहा जाता है इसके पहले पूरे भारत में कहीं पर भी वैष्णव या विष्णु के अवतारवाद वाली किसी भी कहानी का साक्षी मिलता है इसी वैष्णव पंथ की स्थापना के बाद से अब सर बुद्ध या सत्व प्राप्त जितने भी पहले की मूर्तियां या मंदिर थे उन सभी स्थलों पर इनके अनुवायी लोग अपना आधिपत्य जमाते हुए अपनी अवतारवादी मान्यता से वैष्णव पंथ में परिवर्तन करने का काम करने लगे थे जैसा कि हमने पिछली वीडियो में देखा था कि कैसे वैष्णव पंथियों ने बद्रीनाथ को हड़प लिया और सह पंतियों ने केदारनाथ को हप लिया जो पहले की बौद्ध विहार रहे हैं इन पर मैं काफी डिटेल वीडियो बना चुका हूं आप चाहें तो इन वीडियो को देख सकते हैं लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल ही दूंगा रामानुजाचार्य का जन्म स्थान तमिलनाडु होने की वजह से इस मंदिर में भी स्थापित अवलोकेश्वर बुद्ध की मूर्ति को विष्णु का अवतार बोलते हुए अपने वैष्णव पंथ के अधीन कर लिया था आज आप इस मंदिर में स्थापित मूर्ति को देख ही रहे हैं इस मूर्ति के मुकुट के अंदर घुंगाले वाल यानी मथुरा कला में निर्मित मार्गदाता की मूर्ति को देख सकते हैं मूर्ति के कान की बनावट भी मथुरा कला वाली लंबी है बाकी नाक और मुंह की बनावट को आप देख ही रहे हैं एक बात और बता देना चाहता हूँ जिससे ये भी साबित हो जाता है कि ये बौद्ध विरासत है वो है बुद्ध संस्कृति जहाँ पहले से चली आ रही परंपरा को यहाँ सेम दोहराया जा रहा है सरमुंडन की प्रथा सर मुंडन करने की प्रथा किसी भी हिंदू मंदिर में नहीं है यह प्रथा सिर्फ बौद्ध धर्म की है किसी भी तरह से व्यक्ति का मुंडन कराना हिंदू धर्म में अमंगलकारी माना जाता है तो फिर यह प्रथा इस हिंदू मंदिर में क्यों कराई जा रही है वैसे भी हिंदू लोग जब मुंडन करते हैं तब चोटी जरूर छोड़ते तो इसमें ध्यान ये देना है कि मंदिर में कराए जाने वाले मुंडन में चोटी नहीं रहती क्योंकि हिंदू धर्म शास्त्रों में बढ़ने के सिद्धांतों के विरुद्ध है हिंदू धर्म में चोटी और जनव केवल द्विजो के लिए संरक्षित है और तिरुपति बालाजी में तो हर एक जाति का व्यक्ति मुंडन कराता है जो कि इनके धर्म के तो बिल्कुल ही विरुद्ध है इसलिए यहाँ जो मुंडन कराया जाता है वो किसी भी तरह से वैदिक फैदिक या तनाटनी नहीं है सिर मुंडवाना हिंदू परंपरा के बिल्कुल ही अशुभ है प्रवज्ञा और उप संपदा जैसे संस्कारों के दौरान ही बौद्धों तो द्वारा मुंडन का अभ्यास किया जाता है बालाजी मंदिर में पहले जो भी बिक्कू बनने आता था उसका सर मुंडन किया जाता था अज्ञानता बस मुंडन की ये प्रथा आज भी चली आ रही है इसके अलावा कुछ ऐसी ऐसी बातें हैं जो मैं अलग से ब्रीफ में बताना चाहूंगा कि जो ये मूर्ति है हिंदुओं के अनुसार विष्णु की मूर्ति है तो फिर ये मूर्ति अजंता की गुफा के पदम पाणी की, की बौद्धि सत्व से क्यों मिलती है अगर मूर्ति विष्णु की है तो मूर्ति की मुद्रा बुद्ध तो मुद्राओं से मेल क्यों खा रही है भरत मुद्रा और अभय मुद्रा बौद्ध मूर्तियों पर ही देखी जाती है ये तो हम सब जानते ही है कि कमल किसका प्रतीक है कमल बौद्ध प्रतीक है जिसे ब्राह्मणों ने चुरा लिया बौद्ध धर्म में कमल का प्रतीक बुद्ध के तुरंत चलने को दर्शाता है रथ यात्रा बौद्ध परंपराओं का अवशेष है फाययान ने शताब्दी ईस्वी के दौरान बौद्ध समारोह का उल्लेख किया जिसमें चार पहियों वाले रथ पर बुद्ध की छवि थी बौद्ध रथ यात्रा समानता का प्रतीक थी लेकिन अब तिरुपति रथ यात्रा निचली जाति पर ब्राह्मणों की संप्रभुता दिखाने के लिए रह गई है सवाल तो काफी सारे बन सकते हैं जिनका जवाब शायद ये टनाटनी लोग दे ही ना पाए खेल जो हमें जानना था वो ये है कि तिरुपति बालाजी की मूर्ति की मूर्ति है समय के साथ ब्राह्मणों ने कब्जा करके बुद्ध को बालाजी बना दिया और अपना धंधा शुरू कर दिया मुझे लगता है है ये साबित करने के लिए काफी है कि बालाजी और कुछ नहीं बल्कि प्राचीन बौद्ध मंदिर है ब्राह्मणों ने कैसे बुद्ध की सभ्यता को हड़प रखा है ये इसका एक बेहतरीन उदाहरण है लोग सच्चाई को छुपाकर और नकली पौराणिक कथाओं का परिचय देकर लोगों को आम जन को मूर्ख बना रहे हैं रूपपति बालाजी अब कमाई का एक बड़ा चरिया बन गए हैं अरे ब्राह्मणों कब तक मासूम लोगों को नकली देवताओं के नाम पर ठगते रहोगे अब तो शर्म कर लो सो हुण ये वीडियो दे विच सच्चाई किन्नी है इस दे पीछे खोज जरूर करियो ते जो भी ऐदे विच किहा गया ओ दी आपा पुष्टि त नहीं करदे पर कुछ हद तक समानता जरूर है के ਜੋ ਬੋਧ ਪਰੰਪਰਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਾਪੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੋ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪੀ ਦੇ ਦਿਓ ਕਿ ਵੀਡੀਓ ਸਹੀ ਆ ਜਾਂ ਗਲਤ ਆ ਆਪਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਧਾਰਮਿਕ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਆहत ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰਤੀ ਸੱਤ ਤਾਨ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਆ ਆਪਣਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲਾਕਾ ਦੇ ਕਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੜਾਈ ਆ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਟਕਰਾਅ ਸਾਰੇ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸਹੀ ਦੇ और इस वीडियो बारे अपने विचार कमेंट में पोस्ट बॉक्स में जरूर साझे करें। सात श्री